तहकीक में कहा गया है कि जिगर के ज्यादातर कैंसर से बचाव मुमकिन है तहकीक से पता चलता है कि अक्सर इस जानलेवा बीमारी के साठ फीसद केसेस को बड़े खतरे के अवामिल से बचकर आ उनका इलाज करवाकर रोका जा सकता है रिपोर्ट के मुताबिक जिगर के कैंसर के खतरे के अवा में वायरल हैपाटाइटिस इंफेक्शन शराब का ज्यादा इस्तेमाल आजिगर में चर्बी का खतरनाक हद तक जमा होना शामिल है चीनी यूनिवर्सिटी ऑफ हांगकॉन्ग से ताल्लुक रखने वाले तहकीक के पहले मुसनफ डॉक्टर स्टीफन चुन का कहना है कि ये दरियाफ्त जिगर के कैंसर के केसेस को रोकने और जान बचाने का एक बहुत बड़ा मौके फराहम करती है उनकी टीम ने अपने नतज जिगर के कैंसर पर शायद होने वाली एक खसूस रिपोर्ट में जारी किए हैं जिसके मुताबिक जिगर की मोहलिक बीमारियां दुनिया भर में छठे सबसे आम कैंसर और कैंसर से होने वाली अमवात की तीसरी बड़ी वजह है कुछ दूसरों के मुकाबले में जिगर के कैंसर से बहुत ज्यादा मुतासिर हो रहे हैं खासतौर पर चीन दुनिया के 40 फीसद से ज्यादा जिगर के कैंसर के केसेस का बोझ उठाए हुए है जिसकी बड़ी वजह हैपाटाइटिस बी की वसी पैमाने पर फैली हुई बीमारी है रिपोर्ट में पाया गया कि मजीद मुदाखलत के बगैर दो तक आलमी सतह पर जिगर के कैंसर के, के केसेस तकरीबन दुगना होकर सालाना पंद्रह लाख से ज्यादा हो जाने की तो है जब कैंसर जिसम के खून साफ करने वाले عضو کو متاثر کرتا ہے तो इसका इलाज बहुत मुश्किल हो सकता है चीन की फोडान यूनिवर्सिटी से ताल्लुक़ रखने वाले रिपोर्ट के शरीक मुसन्फ डॉक्टर जियान जो ने नोट किया कि ये इलाज के लिए सबसे मुश्किल कैंसरों में से एक है जिसमें पांच साल बचाव की शरा तकरीबन पांच फीसद से तीस फीसद तक है अगर इस रुझान को तब्दील करने के लिए फौरी इकदाम न किए गए तो हमें अगली चौथाई सदी में जिगर के कैंसर के, के केसेस और अमवात में तकरीबन दुगना इजाफा देखने का ख़दशा है महक्कीन के मुताबिक दुनिया भर में एक तिहाई लोग किसी न किसी सतह पर एम एस एल डी का शिकार हैं और जैसे जैसे मोटापे की शराब बढ़ रही है इस बीमारी के केसेज में भी इजाफे की तो है रिपोर्ट के मुसनफिन ने कहा है कि दो हज़ार चालीस तक ये अंदाज़ा लगाया गया है कि पचपन फीसद अमरीकी एम एस एल डी का शिकार होंगे जिससे उनके जिगर के कैंसर के इम्कान बढ़ जाएंगे मुसनिफिन ने एक जरीदे की न्यूज़ रिलीज़ में नोट किया कि तो है कि हेपाटाइट्स बी से मुंसलिक जिगर के कैंसर के, के केसेज का तनासब जो दो हज़ार बाईस में उनतालीस फ़ीसद है वो इससे कम हो कर दो हज़ार पचास में सैतीस फीसद रह जाएगा जबकि हेपाटाइटस सी से मुतक़ केसेज इसी मुद्दत के दौरान उनतीस फ़ीसद से कम होकर छब्बीस फ़ीसद तक होने का इम्कान है